देख रहे हैं खबर आसनसोल स्पॉन्सर्ड बाय एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट और ग्लोबल वॉलपेपर। आइए सीधे पढ़ते हैं खबरों की ओर। भूमाफिया और लैंड डिपार्टमेंट के कुछ कर्मी साठ गांठ कर आदिवासियों की जमीन हड़प रहे हैं। ऐसे लोगों से आदिवासियों की रक्षा कर आदिवासियों को जल जंगल जमीन का अधिकार मिलना चाहिए। ये बातें आज मोतीलाल सोरेन ने ऑल इंडिया आदिवासी कोऑर्डिनेशन कमेटी के बैनर तले आदिवासियों से जुड़ी मांगों को लेकर की गई आंदोलन में कहा। बीएनआर मोड़ से एडीएम कार्यालय तक जुलूस निकाला गया एवं वहां प्रदर्शन कर ज्ञापन सौंपा गया। इस दौरान काफी तादाद में आदिवासी समुदाय के लोग उपस्थित थे। আজকে হচ্ছে আপনাদের কিসের বিরুদ্ধে আন্দোলন? আজকে আমরা বড় আজকে আমাদের এক কথায় হচ্ছে আমাদের অস্তিত্ব বাঁচার লড়াই। অস্তিত্ব আজকে এই যে করুণাবিধি, এই করুণাবিধির মধ্যে আমরা বাধ্য হয়েছি, কারণ আমাদের এই শিল্পাঞ্চল থেকে আরম্ভ করে সারা পশ্চিমবঙ্গে তথা সারা ভারতবর্ষে আমাদের এই যে মাফিয়া, জমি মাফিয়া, কোল মাফিয়া, বালি মাফিয়া ছাড়লাম ওদের কথা, কিন্তু আমাদের যেটা আমরা যেখান যেখান থেকে আমরা বেঁচে থাকি সেই জমি আজ সমস্ত ডিএলআর অফিসের সাথে আতাত করে আমাদের মাফিয়ারা সমস্ত দখল করে নিচ্ছে। যেভাবে হোক, এমন বিভিন্ন ভুয়ো কাগজ দেখিয়ে হোক বা সঠিক কাগজ দেখিয়ে হোক, আজ আমরা এমনভাবে মানে কোণঠাসা হয়ে গেছি যাতে বাধ্য হয়ে আজ আমরা পথে নেমেছি যে আমাদের জমি, আমাদের আদিবাসীরা জমি নিয়ে বেঁচেছিল এতদিন আদিকাল থেকে, এখন জমি না হলে আমাদের সংস্কৃতি সংস্কার সমস্ত শেষ হয়ে যাবে। তাই এই এলাকায় বিশেষ করে ঘাগরবুড়ি এলাকার বিস্তীর্ণ এলাকা, পাখিডাঙ্গার থেকে আরম্ভ করে কালীপাহাড়ি, ঘাগরি থান মন্দির, তার সাথে সাথে ওইদিকে আমাদের রানীগঞ্জের রানীগঞ্জ থানার হাড়াভাঙ্গা ডামালিয়ার যে কয়লা সম্পদ, সেই কয়লা সম্পদ যেখানে আমাদের অস্থি বিসর্জন ঘাট আছে পঞ্চম, আমাদের আজ থেকে 300 বছর আগে যে গ্রন্থে লেখা আছে পৌরাণিক গ্রন্থে, সেই ডামালিয়া হাড়াভাঙ্গা ডামালিয়া অস্থি বিসর্জন ঘাট আজ ওদের দখলে। কাদের দখলে? জমি মাফিয়াদের দখলে, কয়লা মাফিয়াদের দখলে। ওরা কয়লা তোলার জন্য ওখানে আমাদের উচ্ছেদ করছিল, সেখানে আমরা 2020 জানুয়ারি থেকে লড়ছি, এখনও লড়ে চলেছি, তার কোনো সুরা হয়নি। অন্যদিকে আপনারা 22-8 দেখলেন ওই রানী সাহের মোড়ের কাছে কদমডাঙ্গার অন্তর্গত হোটেলপাড়া এবং কাকরপুলির যে ঘটনা, যেটা অবাঞ্ছনীয় ঘটনা, সেই ঘটনা আমরা কোনোদিন আশা করিনি, মানে আমাদের কাম্য নয়, কিন্তু সেই ঘটনা ঘটলো, বাধ্য হয়ে ঘটেছে। তারা ওখানে যখন জমি দখল করছিল ওই এলাকায় বারবার বিভিন্ন জায়গায় দপ্তরে কাগজপত্র দেওয়া সত্ত্বেও তারা জবরদখল করে ভরাট করছিল, সেই জন্য বাধ্য হলো 22 তারিখে যেটা গণ আক্রমণ হলো, গণধনায় হলো। আজকে আপনারা কি করছেন? আজকে আমরা খুব শান্তিভাবে চাই, মিছিল সহকারে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা পাঠাবো পুরো এডিএম ল্যান্ডের মারফতে, যে আমাদের এই জমি সমস্যা থেকে আমাদেরকে উদ্ধার করুন। অন্যান্য রাজ্যের তুলনায় আপনি বিভিন্ন সভায় বিধানসভায় আদিবাসী নিয়ে বিভিন্ন রকম কথা বলেন, তাই আমরা ওনার কাছেই চিঠিটা পাঠাবো যে আমাদের জমি সমস্যা থেকে বিভিন্ন রকম সমস্যা আছে, এক ধরনের সমস্যা নাই, জমির উপরে জমি নিয়ে আমাদের বিভিন্ন রকম সমস্যা আছে, এই জমির সমস্যা থেকে আমাদেরকে উদ্ধার করুন। আপনার রাজ্যবাসী হিসাবে, আপনার এখানকার ভারতের আদিবাসী হিসাবে আমাদেরকে রক্ষা করুন, আপনার কাছে এই কামনা করছি, আমরা এই অনুরোধ জানাচ্ছি। আজকে আপনারা মিছিল করছেন? আজকে আমরা মিছিল সহকারে আমরা ডেপুটেশন দেবো এডিএমের কাছে দেবো এবং স্মারকলিপি মেমোরান্ডাম পেশ করবো টু দ্য চিফ মিনিস্টার থ্রু এডিএম ল্যান্ড পশ্চিম বর্ধমান। আমার নাম হচ্ছে মতিলাল সোরেন, আমি আদিবাসী কোঅর্ডিনেশন কমিটির সেক্রেটারি। পুছেগা ইন্ডিয়া বতায়েগি ঊর্জা, হ্যাশট্যাগ ঊর্জা হ্যায় না। ये ऊर्जा नामक नई पहल भारत पेट्रोलियम की ओर से की गई, ताकि उनके ग्राहकों को गैस से संबंधित हर सवालों के सटीक जवाब मिल सके। आपको बस दिए गए व्हाट्सएप नंबर 1800224344 पर हाई लिखकर सेंड करना है। भारत पेट्रोलियम द्वारा प्रोवाइड की जा रही गैस से संबंधित जानकारी 13 भाषाओं में 24 घंटे तक उपलब्ध रहेगी।
रानीगंज के साहेबगंज बाईपास पर एक अनजान युवक को रोता देख साहेबगंज के ही रहने वाले आनंद गोराई ने पिछले 5 दिनों से उसे अपने पास आश्रय दिया। हमारे संवाददाता से बातचीत के दौरान आज आनंद गोराई ने कहा कि उसका नाम पता पूछने पर उसने कोई जवाब नहीं दिया। ऐसा लगता है कि वह गूंगा है। पुलिस को इस युवक के बारे में जानकारी दे दी गई है। आनंद गोराई ने बताया कि परिवार की तलाश में फेसबुक लाइव भी किया गया था, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। आज गत 4 दिन हलो ऐलेटी रास्ता धारे पावा गए निजे नाम ठिकाना बयस एड्रेस किचू बोलते ठीक है एनार असुविधा हे कोकम कथबार्ता बोलते हमार देखे मन हे पका तो हमारे बक्त्य ऐलेटा निजे बाड़ी पहुँचते परे से प्रचेषा आई তার জন্য আমি যথেষ্ট চেষ্টা করছি। ফেসবুকে লাইক দিয়েছি, এছাড়াও ফেসবুকে টেক্সট করেছি। কোথা থেকে কোন এলাকা থেকে পেয়েছিলেন একে? এই মুহূর্তে একে বল্লভপুর সাহেবগঞ্জ বাইপাসের মধ্যে পাওয়া গেছিলো। একাই বসে বসে কান্নাকাটি করছিল। এই মুহূর্তে একে আমি জিজ্ঞাসা করি কোথায় বাড়ি, তার নাম কিছু বলতে পারেনি। তো আমার একটু চেষ্টা যে যেন নিজের বাড়ি পৌঁছতে পারে। আপনারা যদি সেই ব্যবস্থা করেন। কোনো আইডেন্টি প্রুফ পেয়েছে? আইডেন্টি প্রুফ আপাতত কিছু পাওয়া যায়নি। পুরুষ পরনে সবুজ রঙের টি শার্ট পরেছিল, একটা গলায় লকেট আছে ঠাকুরের, এই লকেট পড়েছিল, সমস্ত পড়ে আছে এখনও। কেটনা দিন চাপা আমার কাছে গত 5 দিন ধরে আছে, 5 দিন ধরে আছে, এই মুহূর্তে আছে বল্লভপুর সাহেবগঞ্জে। হ্যাঁ, এখানে আছে। আমার নাম হচ্ছে আনন্দ গোড়াই, আমি রেখেছি আপনার বাড়ি করে। আমার বাড়ি হচ্ছে সাহেবগঞ্জে, ঠিক আছে সাহেবগঞ্জে। পুলিশে আমি মুখোমুখি ফোনে খবর দিয়েছি যে স্যার এমনি ব্যাপার, ছেলেটিকে পাওয়া গেছে। তারা বলেছেন রাখো তোমার কাছে, কোনো ব্যবস্থা হলে করা হবে। তো আপনারা যদি ছেলেটিকে বাড়ি পৌঁছানোর জন্য ব্যবস্থা করতে পারেন তাহলে খুবই উপকৃত হবো। সেটা নিজের বাড়ি পৌঁছলে খুবই ভালো হবে, আপনারা চেষ্টা করুন। আপনার নাম কি? আমার নাম আনন্দ গোড়াই। ওয়াক্ত চলা হ্যায় এক ছোট সে ব্রেক কা। बैंक, रेलवे, यूपीएससी और डब्ल्यूबीसीएस की कोचिंग करना चाहते हैं तो आपकी समस्या के समाधान के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट अंडर आसनसोल एम्बिशन एजुकेशन वेलफेयर सोसाइटी, जहां आपको मिलेंगे दिल्ली और पटना के बेस्ट टीचर्स। यहां आप 2 फ्री डेमो क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। ध्यान रहे, हमारे यहाँ एडमिशन शुरू हो चुके हैं और न्यू बैचेस 5 अगस्त से शुरू होने वाले हैं, तो देर किस बात की, आज ही संपर्क करें। हमारा पता है एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट अंडर आसनसोल एम्बिशन एजुकेशन वेलफेयर सोसाइटी, सूर्य सेन पार्क, कुमारपुर, ऑपोजिट मनोज सिनेमा हॉल, GT रोड वेस्ट, आसनसोल 7133304। एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स को कई तरह की फैसिलिटी दी जाती है, जैसे AC रूम्स, वीडियो क्लासेस, टाइपिंग फैसिलिटी, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज एंड फ्री लाइब्रेरी फैसिलिटी फॉर स्टूडेंट्स। तो जल्दी से हमारा कॉन्टैक्ट नंबर नोट करें, 8207297827। अपने घर को दे आकर्षक लुक, आकर्षक रंग बिरंगे डिजाइनर वॉलपेपर, लिक्विड वॉलपेपर, ग्लास टाइल्स, ग्रास कारपेट, वुडन फ्लोर कारपेट, आर्टिफिशियल ट्री, वर्टिकल गार्डन का इस्तेमाल कर अपने घर को बनाए सपनों का महल। ग्लोबल वॉलपेपर, जहां हॉल सेल के रूप में मिलेंगे एक से बढ़कर एक कलेक्शन। यदि घर का इंटीरियर डेकोरेशन करना हो तो देर ना करें, आज ही आए। ग्लोबल वॉलपेपर, हॉल सेल एंड रिटेलर इंटीरियर डेकोरेशन, मुर्गासोर कॉम्प्लेक्स, लजीज बिल्डिंग, 3rd फ्लोर, आसनसोल। कॉल करें 9883802437 पर। पानी, सफाई और ड्रेन की समस्याओं को लेकर आज आसनसोल नगर निगम के प्रशासनिक बोर्ड के चेयरमैन
अमरनाथ चैटर्जी को ज्ञापन सौंपा गया। सीपीआईएम की ओर से कहा गया कि पानी की समस्या को लेकर पड़ोसियों में लड़ाई होने लगती है, कई बार इसकी जानकारी देने के बावजूद अब तक मसले का हल नहीं निकाला जा सका। वार्ड नंबर 40 की तरफ से हम लोग आए हैं, पानी का मेन समस्या है, पानी का समस्या को लेकर। तो क्या समस्या है? समस्या ये है कि नल में प्रेशर नहीं है, नल का पानी का कोई टाइमिंग नहीं है, कोई भी समय किसी भी समय कोई मिली नहीं है, एक दिन बीच बीच मतलब गैप करके पानी दिया जा रहा, इसी का समस्या को लेकर हम जाता है। ये कितने दिन से आप लोग समस्या में हैं? ये कई सालों से चलता आ रहा है, समस्या दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, कम होने का नाम नहीं। इसके लिए कई बार हम लोग कॉर्पोरेशन में कंप्लेंट भी किए हैं, डिपोटेशन भी दिए हैं, लेकिन आज तक कोई सुनवाई नहीं। अब तो ये हाल हो गया है कि नल में अगर खुल रहा है तो अगर ये हो जाए एक पड़ोसी के साथ दूसरे पड़ोसी का लड़ाई हो रहा पानी के चलते, क्योंकि पानी नहीं मिल रहा, पानी का ये समस्या है। उसी को लेकर आए, उसी को लेकर हम यहाँ पर डिपोटेशन देने आए हैं। आज फिर हम लोग का डिमांड है कि नल का प्रेशर बढ़ाया जाए, नल का जो टाइमिंग है एक समय फिक्स किया जाए, इस समय में हम लोग नल पानी देंगे। उसके अलावा जो पानी देने का जो टाइमिंग है कम से कम 1.5 घंटा हम लोग का डिमांड है कि 1.5 घंटा पानी। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद इमरान आलम मानी। पश्चिम बंगाल तृणमूल माध्यमिक शिक्षक समिति कुलटी ब्लॉक की ओर से शिक्षक दिवस जोलदी कुमारी देवी बालिका विद्यालय में मनाया गया। कार्यक्रम में पश्चिम बर्धमान जिला तृणमूल कांग्रेस चेयरमैन उज्जवल चटर्जी एवं संगठन के जिला अध्यक्ष राजीव मुखर्जी, साथ ही आसनसोल नगर निगम के प्रशासनिक बोर्ड के सदस्य मीर हासिम खास तौर से उपस्थित थे। इनके अलावा संगठन के अन्य शिक्षक एवं शिक्षिका भी मौजूद थे। आज के लिए खबरों में बस इतना ही। अपने आसपास की ताज़ा खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें। कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।